गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आमिर खान व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे। मैं भी अच्छा हूँ। और आप सबको पता है आज है 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस। सबसे पहले तो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल ऑफ़ यू। और आज की जो राइड है यानी फ्रीडम राइड 2018 की शुरुआत हम लोग यहाँ से कर रहे हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है ये राइड। ये राइड सिटी राइड है, 50 किलोमीटर की सिटी राइड है। स्टार्टिंग पॉइंट है 7 वंडर्स, जहाँ हम लोग अभी रुके हुए हैं। सब लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं। तो जो लोग अभी यहाँ आ चुके हैं एक बार मैं उनसे आपको मिलवा देता हूँ। सब लोग की एक झलक आपको दिखा देता हूँ। मुन्ना भाई सांभा की तरह ऊपर बैठे हुए हैं। अभी भाई, इमरान भाई कंफ्यूजन में इधर। ये एग्जॉस्ट नोट सुन लो। और पीछे की तरफ जो 7 वंडर्स का नज़ारा है वो भी दिख रहा होगा आपको। बहुत ही खूबसूरत पार्क है 7 वंडर्स। आदित्य भाई आ चुके हैं, मेरे पीछे की तरफ खड़े हुए हैं बाजू में। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। टाइम हो रहा है 9:15। निकलने वाले हैं 10 बजे तक। प्लान तो था 8:30 बजे निकलने का, लेकिन किसी रीज़न से नहीं निकल पाए। लेट होते होते थोड़ा सा टाइम लगता ही है, हर बार लगता है, हर राइड पर लेट होते हैं। तो इस बार भी हो गए। झंडा लगाने की कोशिश चल रही है, जारी है। डंडे का साइज़ देखो। बाइक शायद उसको झेल नहीं पाएगी, लेकिन ठीक है, फ़ोटो खिंचाने के हिसाब से भाई लोग उसको मैनेज करने में लगे हुए हैं। निकलते हैं थोड़ी देर में और मिलते हैं हाईवे पे। चुके हैं 4 लेन पर और अभी जा रहे हैं हैंगिंग ब्रिज की तरफ। तो बाइकर्स मेरे पीछे की तरफ चल रहे हैं, तो चलते हैं हैंगिंग ब्रिज की तरफ। चलिए।
से राइड करते हुए हम लोग आगे आ गए हैं। फर्स्ट टोल क्रॉस करने के बाद अभी हम यहाँ रुके हैं। अब सब लोग बोल रहे हैं कि या तो बूंदी हाईवे चलते हैं, कोटा बूंदी हाईवे, या फिर यहीं से यू टर्न लेकर और सिटी राइड करते हुए एरोड्रम सर्कल, जो मेन सर्कल है कोटा का, वहाँ से सब अपने अपने घर को चले जाएंगे, वहाँ राइड ख़त्म करेंगे। तो अभी कुछ भाई लोग पीछे रह गए हैं, वो आते हैं, उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे क्या करना है। कुछ बाइकर्स हैं जिनसे मैं मिलवा देता हूँ, आज की राइड पर मिले हैं, इससे पहले वाली राइड पर नहीं थे। बहुत सारे लोग नए हैं यहाँ पे, जैसे कि भाई शाहिद भाई, शाहरुख, अभी भाई को जानते हो। बाकी इधर है न्यू मेंबर, वन मोर न्यू मेंबर, अमित सिंह। इन्होंने हमें आज ज्वाइन किया है फ्रीडम राइड में, और उम्मीद करेंगे आगे वाली राइड पर भी ज्वाइन करते रहें। ओके, आदित्य भाई को बहुत अच्छे से जानते हो। अपन वन मोर शाहिद। तो डिसाइड हुआ कि यूटर्न लेकर हैंगिंग ब्रिज की तरफ चलना है, तो अभी सब लोग हैंगिंग ब्रिज जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं। एक बाइक में प्रॉब्लम हो गई है अनफॉर्चुनेटली, तो अभी देखते हैं चल के क्या हुआ है। मेरे ख्याल से इमरान भाई की बाइक में दिक्कत आई है। ये बाइक का टायर जा चुका है। 2 गाड़ियाँ आगे, माँ बहन होगी गाड़ी की। भाई का कहना गाड़ी की माँ बहन हो चुकी है। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपकी गाड़ी की माँ बहन हो गई। नहीं लेंगे अब, गाड़ी और पीछे ले लो। इमरान भाई की बाइक में दिक्कत हुई है, तो राइड जो है वो हैंगिंग ब्रिज से ही यू टर्न करने पड़ रहा। और आज की राइड जो है हम वो एरोड्रम पे ख़त्म करेंगे। तो अभी यहाँ से निकलने वाले हैं एरोड्रम।